यह कहानी है एक चालाक लोमड़ी और एक बहादुर हिरण की, जो एक दूसरे से मिले और एक रोमांचक रहस्य से सामना हुआ। आइए जानते हैं कि क्या हुआ। लोमड़ी, जिसका नाम रोमा था, जंगल की सबसे होशियार और चालाक जानवर मानी जाती थी। वह हमेशा दूसरों को चालाकी से धोखा देकर अपना काम निकालती थी। एक दिन उसने एक हिरण को नदी के किनारे पानी पीते हुए देखा। रोमा सोचते हुए, यह हिरण मेरे अगले शिकार के लिए एकदम सही है, लेकिन मुझे इसे बड़ी चालाकी से करना होगा। वह मीठी आवाज में हिरण के पास गई और बोली, नमस्ते दोस्त, तुम कितने सुंदर लग रहे हो। क्या तुम मेरे साथ एक खास जगह चलोगे? वहां ताजी घास और स्वादिष्ट फल तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। हिरण, जिसका नाम राजू था, सतर्क होकर बोला, तुम अचानक मुझसे इतनी मीठी बातें क्यों कर रही हो? क्या तुम्हारे मन में कुछ और चल रहा है? रोमा हंसते हुए बोली, अरे नहीं, मैं तो बस एक नया दोस्त बनाना चाहती हूँ। रोमा ने राजू को एक छिपे हुए रास्ते पर ले जाना शुरू किया। यह रास्ता घने जंगल में था, संकरा और डरावना, और चारों ओर से अजीब आवाजें आ रही थीं। राजू, यह रास्ता कुछ अजीब लग रहा है। तुम मुझे कहाँ ले जा रही हो? रोमा, बस थोड़ा और चलो, तुम्हें आगे एक अद्भुत जगह दिखेगी। लेकिन राजू के मन में कुछ संदेह हुआ। उसने सतर्क रहकर चारों ओर ध्यान देना शुरू कर दिया। रास्ते के अंत में एक गहरा गड्ढा था, जिसे सूखे पत्तों से ढका गया था। यह रोमा का पुराना जाल था, जिसे वह अपने शिकार को पकड़ने के लिए इस्तेमाल करती थी। रोमा सोचते हुए, जैसे ही हिरण इन पत्तों पर कदम रखेगा, वह मेरे जाल में फंस जाएगा। लेकिन राजू ने देखा कि पत्ते कुछ असामान्य तरीके से हिल रहे थे। उसे तुरंत खतरे का एहसास हो गया। राजू, रोमा, तुम यहां क्यों रुक गई? क्या तुम कुछ छिपा रही हो? रोमा घबराकर, ना नहीं, मैं तो बस देख रही थी कि तुम्हें यह जगह कैसी लग रही है। राजू ने झट से ऊंची छलांग लगाई और गड्ढे के पार पहुंच गया। राजू, रोमा, तुमने मुझे धोखा देने की कोशिश की, लेकिन मैं इतना आसान शिकार नहीं हूं। रोमा शर्मिंदा होकर, राजू, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। राजू, मैं तुम्हें माफ कर दूंगा, लेकिन एक शर्त पर। वादा करो कि तुम आगे से किसी को धोखा नहीं दोगी। रोमा ने वादा किया और दोनों ने एक दूसरे को अलविदा कहा। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक रोचक कहानियों के लिए जुड़े रहें।